जब कुदरत अपना क्रोध दिखाती है तो नजारा ऐसा ही होता है। ये तस्वीर जम्मू की है। यहाँ उफनती तवी नदी 6 जिंदगियां लीलने पर उतारू हो गई। इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि नदी में अचानक बढ़े जल स्तर से 6 मछुआरे नदी में फंसे हुए हैं और एक शख्स इन्हें बचाने के लिए अपनी जिंदगी तक दांव पर लगाए हुए हैं। इस फरिश्ते का नाम है अनवर अली। सिविल डिफेंस के साथ वॉलंटियर के तौर पर काम करने वाले अनवर अली 6 मछुआरों की जिंदगी बचाने सैलाब में उतर गए। अपनी जिंदगी की परवाह किए बगैर अनवर सैलाब में फंसे लोगों को निकालने के लिए जद्दोजहद करते रहे। आखिर में अनवर ने उफनती लहरों को मात दी और सभी को सुरक्षित बाहर निकाल लिया। कुछ ही के करीब लोग तवी रिवर में ट्रैप हो गए हैं। तो फ्लैश फ्लड था, तो अचानक वो पानी आने से तो वो ट्रैप हो। टाइम ऐसा है तो मानसून की वजह से फ्लड आते रहते हैं, तो वो रेस्क्यू ऑपरेशन की हमने अलग से एक टीम बना रखी। अब आपको बताते हैं आखिर ये मछुआरे इस सैलाब में कैसे फंस गए। जम्मू शहर के साथ साथ ऊपरी इलाकों में हो रही बारिश की वजह से तवी नदी का जल स्तर बढ़ गया। हालांकि प्रशासन ने लोगों को चेतावनी दी थी कि तवी नदी के बीच न जाएं। ऊपरी इलाकों में बारिश के कारण तवी का जल स्तर बढ़ सकता है, लेकिन बढ़ते जल स्तर के दौरान मछलियों के अधिक बहकर आने की उम्मीद के चलते मछुआरों ने इसे अनदेखा किया और 6 मछुआरों का दल पीरखो इलाके में तवी नदी में घुसकर मछलियां पकड़ने लगा। इस बीच अचानक नदी में जल स्तर बढ़ गया। पलक झपकते ही हर जगह बस सैलाब ही सैलाब नजर आने लगा। मौत करीब आती देख मछुआरों ने जोर जोर से चिल्लाना शुरू कर दिया, लेकिन इस जलजले में घुसने की हिम्मत किसी की नहीं हुई। एनडीआरएफ भी सरेंडर करती नजर आई, जिसके बाद अनवर को बुलाया गया। अनवर 6 मछुआरों के संकट मोचक बने। अनवर अपनी जिंदा दिली से 1-2 नहीं बल्कि अब तक 200 लोगों की जान बचा चुके हैं।